ब्लॉग है आपके स्टडी चैनल पर। A to सक्सेस स्टैंडर्ड में एक छोटा सा ब्लॉग बना रहे हैं। उम्मीद है ये आप एंजॉय करोगे। क्लास के साथ आपको तो मिल रहा है, रोज़ क्लास मिल रहा है। उम्मीद है क्लास आप प्रिपेयर कर रहे हो, ठीक है। तो आज का क्लाइमेट, हम जहाँ पे रह रहे हैं उधर प्रॉब्लम भी हो गया है। उधर का कैसा क्लाइमेट है आज, मज़ा लग रहा है, थोड़ा एंजॉय कर रहे हैं। ये हमारा आज का जहाँ पे हम वीडियो शूट करते हैं रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट का क्लाइमेट ऐसा है। मज़ा आ रहा है ये क्लाइमेट को देख के, बहुत दिन के बाद सच में मज़ा ही आ रहा है। चलते हैं, ये ऐसा क्लाइमेट चल रहा है, देखिए। नेचर का बहुत मज़ेदार, बहुत मज़ा। देखिए कैसा है ऐसा बंदर आ रहा है, दिख रहा होगा कि आप मुझे थोड़ा शेयर करो आपके साथ। देखिए आसमान कैसा है आज का टाइम। लगता है ज़बरदस्त बारिश होने वाला है। करंट भी चला गया है। तो यही बोलूँगा आखिर में कि पढ़ाई के साथ में नेचर को एंजॉय करिए, लुत्फ़ उठाइए नेचर का, वो भी मज़ा आता है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको आशुतोष सर का क्लास मिल रहा है, रीजनिंग का भी प्लेलिस्ट बना दिया गया है। तो क्लास करिए, ऑल द बेस्ट एंड स्टे सेफ, टेक केयर। ये देखिए मैं नीचे आ गया, बारिश स्टार्ट हो गया था, ये बारिश भी हो रहा है, मैं दिख रहा था, मुझे देख करिए।